अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? मुझे उम्मीद है आप सब लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। तो जी शुरू करते हैं आज का व्लॉग। तो जी सुबह का टाइम है, अभी नाश्ते वगैरह से फ्री होने के बाद मैं अभी कर रही हूँ कपड़े प्रेस। अपने किए हैं और फिर उसके अलावा बच्चों के। तो जी कपड़े इस्त्री कर लेने के बाद मैंने मदर ने एक सूट स्टिच करके दिया था जोहा का। उसके ऊपर मैंने बटन्स लगाने थे, तो मैंने खोला अपना बटन्स का पिटारा और साथ ही मैचिंग स्टार्ट कर ली। यहाँ पर 3 कार्ड्स बनाए हुए हैं। इन 3 कार्ड्स के ऊपर 3 बटन्स मैच करके लगाने थे। ये काम मेरा बहुत दिन से लटका हुआ था, तो मैंने सोचा चलो क्यों ना आज इसको पूरा कर ही लिया जाए। तो ये देखें, ये तो बिल्कुल अच्छे नहीं लग रही। ये वाला नहीं, ये तो वाइट तो बिल्कुल ही बेकार है। ना इसके साथ कोई अच्छा लगेगा स्काई ब्लू, हाँ जैसे कि ये। चलें देखते हैं, कोई आप भी बताएं इनमें से कौन सा ज़्यादा अच्छा लग रहा है। वो वाला इसके ऊपर सेट करेंगे। ये वाला या ये वाला, और ये तो वाइट है, इनको साइड में कर लेते हैं। इसका तो साइज़ ही बहुत बड़ा है वाइट वाले का। ये वाला बहुत प्यारा तो लग रहा है, लेकिन जो है ना बिल्कुल एक ही है, इसमें मुझे 3 चाहिए। तो जी ये एक हैं, मैच हुए हैं कलर वाइज भी, और ये पूरे 3 ही निकले थे। तो ये मैंने सोचा, तो जी ये देखिए बटन्स अटैच कर लिए गए हैं इसके साथ। और ये है जी इसकी फ्रॉक की फाइनल लुक। ये फ्रॉक और साथ में ये जो है कैप्री स्टाइल इसका ट्राउज़र है, थोड़ा सा प्लाजो टाइप में लगा लें, प्लाजो या कैप्री कह लें, कुछ भी कह लें। तो साथ में ये ट्राउज़र का जो पीस है उसकी ऐसे यहाँ पे बॉर्डर लगाई गई है, और साथ में जो है यहाँ पर ये इलास्टिक लगा के तो डिज़ाइनिंग की गई है। बाकी गला जो है वो सिंपल राउंड नेक है, मगजी वाला। तो जी ये रहा ड्रेस। तो ड्रेस से फ्री होने के बाद जो है साथ ही फिर हम लोगों ने बाहर से खाना मंगवाया, नान पकौड़े का, वो हम लोगों ने खाए। मम्मी बुरी तरह खा लेनी। रुको। तो जी कपड़े इस्त्री कर लेने के बाद मैंने मदर ने एक सूट स्टिच करके दिया था जोहा का। उसके ऊपर मैंने बटन्स लगाने थे, तो मैंने खोला अपना बटन्स का पिटारा और साथ ही मैचिंग स्टार्ट कर ली। यहाँ पर 3 कार्ड्स बनाए हुए हैं। इन 3 कार्ड्स के ऊपर 3 बटन्स मैच करके लगाने थे। ये काम मेरा बहुत दिन से लटका हुआ था, तो मैंने सोचा चलो क्यों ना आज इसको पूरा कर ही लिया जाए। तो ये देखें, ये तो बिल्कुल अच्छे नहीं लग रही। ये वाला नहीं, ये तो वाइट तो बिल्कुल ही बेकार है। ना इसके साथ कोई अच्छा लगेगा स्काई ब्लू, हाँ जैसे कि ये। चलें देखते हैं, कोई आप भी बताएं इनमें से कौन सा ज़्यादा अच्छा लग रहा है। वो वाला इसके ऊपर सेट करेंगे। ये वाला। तो जी बस यहीं तक था मेरा आज का व्लॉग। अपनी दुआओं में याद रखिएगा, चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।